आगे में गोलकुंडा फोर्ट का मैप है, वो मैप आपको पहले फ्री सर्विस है, इसका कोई चार्जेस नहीं। जो कोहिनूर हीरे का नाम सुने आप, वही हीरे का नाम कहाँ से शुरुआत हुआ ये देख सकते थे। पहले मालूम हो जाएगा तो फोर्ट के ऊपर में अटैक होंगे ना। चलो दीवारों में भी काम रहता है, तो माहौल नहीं बनी है ना घर में। গুড মর্নিং, এখন আমরা বেরোচ্ছি সকালবেলা, এখন বাজে 8:24। এখন আমরা গোলকুন্ডা ফোর্টের উদ্দেশ্যে যাচ্ছি। এটা আমাদের সেকেন্ড এপিসোড হায়দ্রাবাদ টিপে, আগেরটা যারা দেখো তারা দেখে নিতে পারো। আর কলকাতা থেকে এখানকার ওয়েদার অনেকটাই চেঞ্জ, কারণ একদমই পূজোর ওয়েদার যেমন কলকাতায় সেম ওয়েদার এরকমই এখানে এখন ডিসেম্বরে। আর জাস্ট এই রাস্তা থেকে 3-4 মিনিট হাঁটবো, হেঁটে একটা মোড় পড়বে, আর ওখান থেকে আমরা আমাদের বাস ধরবো গোলকুন্ডার জন্য। রাস্তাঘাট পুরো সবকিছুই কলকাতার মতনই, তবে খাওয়া দাওয়াটা একটু অন্যরকম হতে চলেছে। চিকেন মাটন খাওয়া হয়। আমি পিছনে বসছি না, বাসে উঠেছি। 65 inch আর 65G দুরকম বাস যায় এখানে, তেলেঙ্গানা স্টেট ট্রান্সপোর্ট। 25 পাস বানিয়ে নিচ্ছি পুরো আজকে দিনের ট্রাভেলের জন্য। এখন সময় 8:43 আর 18 মিনিট বাকি আর কি গোলকুন্ডা পৌঁছাতে, যেটা 8.3 কিলোমিটার দেখাচ্ছে। আর আমাদের পাসটা তোমাদের দেখাচ্ছি, এই পাসটা তোমরা যে কোনো নন এসি বাসে উঠতে পারবে সরকারি, শুধু এসি বাস ছাড়া। এটা হচ্ছে সেই পাসটা কি 100 টাকা পার হেড দিয়ে কিনেছি, যেটাতে আজকে পুরো দিনের জন্য দেখতে পাচ্ছি তোমরা 24 আওয়ার্স ট্রাভেল লেখা আছে উইদাউট এসি বাস। আমরা ভাবলাম যে এটাই বেটার হবে, কারণ এখন এখান থেকে গোলকুন্ডা যেতে গেলে 30 টাকা পার হেড করে টিকিট লাগছে, তো সেই কারণে এখন 30 টাকা করে যাবো, আবার ফেরার সময় 30 টাকা করে উঠবো। তো এর থেকে বেটার কি একদম 100 টাকা দিয়ে একটা পাস করে নেওয়া সারা দিনের জন্য, যেখানেই যাও না কেন, যেই বাসেই উঠো না কেন, সব এটাতেই হয়ে যাবে। তো দিস ইজ ভেরি হ্যান্ডি আর খুব কী বলবো মানে ইজি টু ট্রাভেল। আমরা গোলকুন্ডা এসে পৌঁছালাম, তাহলে এটাই হলো গোলকুন্ডা বাস স্টপ। তবে এন্ট্রিটা বেশ ভালো ছিল কিন্তু, একদম রাজ প্যালেসের মতো পাহাড়ের নিচ থেকে এন্ট্রি করলাম। গরম গরম লুচি, ফার্স্ট আমরা ব্রেকফাস্ট করে নিই তারপর ঘোরা স্টার্ট করব। ওরকম উই আর এন্টার গোলকুন্ডা ফোর্ট। দিস ইজ আওয়ার ফার্স্ট ডেস্টিনেশন। গাইড কিতনে মে आप पूरा देखेंगे सब, आधा देखेंगे आप ना, आधा पूरा तो मालूम नहीं है ना। ये भी आप टिकट ले लो। हाँ, आगे में गोलकुंडा फोर्ट का मैप है। हाँ, वो मैप आपको पहले फ्री सर्विस है, इसका कोई चार्जेस नहीं। अच्छा, फिर आपको लॉन्ग में क्या देखना है, शॉर्ट में क्या देखना है। हाँ, फिर आपको दोनों का पैसा बताएंगे, फिर समझ में गाइड रख लो, नहीं समझ में अपने आप घूम ले। अच्छा, गोलकुंडा फोर्ट टिकट पर हेड 25 টাকা করে। সো এই যে আমাদের টিকিট চেকিং হচ্ছে, আমাদেরকে ফার্স্টে বললো আপনারা পুরোটা ঘুরবেন নাকি শর্টে হাফ ঘুরবেন, তো ঘুরতে এসে কি শর্টে হাফ ঘুরে, যাই হোক দেখি উনি কি প্রাইস বলছে, তারপর তোমাদের জানাচ্ছি। এই হচ্ছে আপনার 3 কিলোমিটার কে হ্যাঁ উসকো সময় লাগে ম্যাডাম 1.5 ঘন্টা জি। আবি আপ খড়ে ইয়াহাঁ পর হ্যায়, ইয়ে মেইন গেট হ্যায়, ইসকে সামনে যে দিওয়ার দেখ রহে হ্যায় আপকে ব্যাক সাইড মে, জব তক আপ অন্দর নাহি গয়ে, ইয়ে 18 ফিট কা গেট আপকো নজর কিউ নহি আ রহা ইয়ে দেখেঙ্গে আবি আপ। इसके अंदर में एक टेलीफोन का साउंड है, एक बार हाथाली बजाएंगे आप, ये आवाज़ आपको 7 फीट में आएगी। 7 फीट के आप बैक साइड जाएंगे, इसका साउंड नहीं सुनेंगे आप। ये देखने के बाद में रहेगा डेड बॉडी को वॉश करने के लिए, ज़माने के सोल्जर्स लोग के बैरक्स है, बिना करंट का एसी है, सो ज़माने का हीरे का बाज़ार है। जो कोहिनूर हीरे का नाम सुने आप, वही हीरे का नाम कहाँ से शुरुआत हुआ ये देख सकते भी आप। ये रहेगा आपको मुर्ता के पानी का वेला, बगैर करंट के पानी को 480 फीट की बिल्डिंग पर लेकर गए। ये जेल है, एक आदमी को रखा गया यहाँ पर 12 साल तक,
तो उसमें बैठ कर क्या क्या चीज़ बनाए इनको देख सकते हैं। अंबार खाना है, कुतुब शाही मस्जिद जो इसका सेम मॉडल अपने को हैदराबाद सिटी का आपको चार मीनार है। ये मंदिर है, इसके ऊपर में एक नेचुरल डिजाइन जो नंदी होता ना मैडम, नंदी का शिव भी बना हुआ है। फिर यहाँ से एक सुरंग है जो चार मीनार को जाने के लिए, यहाँ से सब 8 किलोमीटर का रास्ता था। जब नीचे आ रहे आप, आने का रास्ता आपका दूसरा है, लेडी बॉडी गार्ड रूम, लेडीज मस्जिद, मेकअप रूम, ड्रेसिंग रूम, स्टेज, फाउंटेन, रानी महल, सब एक रानी महल एक मैजिक रूम है। एक दीवार में अगर आप धीरे से कुछ बोलेंगे मैडम लोग आपको दूसरी दीवार से आपको जवाब देंगे, अभी भी बात कर सकते हैं आप। इस जगह में जजमेंट डाले आपके शर्ट पे से मारेंगे आप तो उसका 24 बार आवाज़ सुनाई देगा। जमाने का तारामती पैलेस, भाग्यामती पैलेस, किचन रूम, लॉन्ड्री, अस्तबल गिरी, तारा मस्जिद, रंगीन महल, आर्मोरी देखकर मेन गेट में। ये लॉन्ग टूर है, ये शॉर्ट टूर है, इसको देखने में लगता है आपको 45 मिनट्स। ऊपर जाएंगे मैडम आपको तो 360 सीढ़ी जाना है, 360 आना है। उसके लिए आपको चार प्लेस है, 1, 2, 3, 4 चीज़ें, जिसमें के 2 चीज़ें बंद है। अच्छा। मेन बोलते पूरा आपको 90% ग्राउंड लेवल में रहेगा। अच्छा, नीचे का शॉर्ट टूर में उसको देखने में 40 से 35 मिनट का टाइम लगेगा। अच्छा। पूरा जाएंगे आपको 1.5 से 2 घंटे का। आपका चार्ज कितना है? यहाँ जो गाइड है सब टूरिज्म का गाइड देता है। अगर आप कम्प्लीट फूड देख रहे हैं आप तो उसका गाइड का चार्ज आपको होता है 1000 रुपीज़। अगर मेन देखेंगे आप 90% उसका गाइड का चार्ज होगा 750। ये हमारा बाहर मैनेजमेंट रहता है, वहाँ पर हमारा बोर्ड लिखा हुआ है, आप घूम के आने के बाद जो गाइड को पैसा देंगे आप गाइड को मिलेगा नहीं। यहाँ पर हम लोग ऐसे 40 गाइड्स हैं, एक गाइड दिन भर में एक बार जाएगा, उसका पैसा जमा होकर महीने में डिवाइड होगा। अभी गाइड ले हो या मत ले, अभी आप हमारे मेहमान हैं। ये टेलीफोन तक अभी आपको 4 डेमो फ्री है, इसका कोई चार्जेस नहीं, इसको समझे तो कुछ है, नहीं समझे तो कुछ भी नहीं है। आइए टेलीफोन का देखो, देखकर आप कन्फ्यूज़ हो रहे कि आयरन का, ये आयरन का नहीं सब लकड़ी का है। अच्छा, लकड़ी का। आइए टेलीफोन देखो, এটা ইরানি ডিজাইন, এটা তেলুগু ডিজাইন, আর এখান থেকে গরম তেল ফেলা যেত আর কি, গরম জল আর গরম, হ্যাঁ গরম জল, বাট মানে শত্রুদের উপরে আর কি, কেউ যদি আসে না গাছ, হ্যাঁ। আর এটা 18 ফিটের গেট আর কি। ওখানে শোনা যাচ্ছিল তো আওয়াজটা, ওইখানে আওয়াজ আসছে। দেখো 7 ফিট মে আরে 7 ফিট মে আনে কা কারণ কি যে সাইড মে তো কাট দেখ রে আপ, হ্যাঁ ये पूरे 24 कटे हीरे का डिजाइन। मैडम ये जैसा भी आप ताली में सुन रहे हैं, महल में जाएंगे आपके कपड़े पे या कुछ चीज़ पे टच करेंगे आप, उसका 24 बार आवाज़ सुनाई देगी। ये आवाज़ पहले ज़माने में कहाँ तक जा रहा देखे जाएंगे, 7 फीटों की आवाज़ आ सकता है। वो आवाज़ देख रहे हैं, वो बिल्डिंग देख रहे हैं, हाँ ये आवाज़ वहाँ तक सुन सकते थे आप जी। अरे ज़माने में कोई टेलीफोन नहीं थे मैडम, इधर टेलीफोन बना वहाँ से जब बजेगा ना मैडम, उसकी आउट ऑफ बाउंड्री में जाएगा पूरा 7 किलोमीटर के बाद। जो हैदराबाद के जो निज़ाम है ये इनको गिफ्ट किया गया, इसको यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ ये शो के लिए रखा गया। ये बरस के 12 महीने आपको ठंडा रहेगा, गर्म नहीं होगा। ये डिज़ाइन देख रहे हैं आप, एक क्राउन का डिज़ाइन देख रहे हैं, उम्र चाहिए आप एक, देखो यहाँ लिखा है एवरी सीजन ठंडा ही थाकबे। रानी विक्टोरिया गिफ्ट করেছিল এখানে निजाम के 1873 के। अंदर में रूम देख रहे हैं आप, ये रूम का नाम है देखिए डेड बॉडी वॉशरूम। क्या होता है इसमें? मार्शल लोग का जब डेड हो जाता है। अच्छा। यहाँ पर क्लीन किया जाएगा, इनको जब क्लीन करेंगे ना सब तो शाही गेट से नहीं निकालेंगे इनको। मरने के बाद मैडम 40 डेज तक ये लोग को डिक्लेयर नहीं करेंगे कि कौन मर गए कब मर गए। अगर पहले मालूम हो जाएगा तो फोर्ट के ऊपर में अटैक होंगे ना, इसलिए किसी को पहले मालूम नहीं किया जाता। 40 दिन के बाद जब दूसरा बादशाह हुकूमत के लिए बैठेगा तब ये लोग को डिक्लेयर किया जाता है ये लोग मर गए थे बोल के। अभी आप पानी का टैंक देखिए, आप ये अंदर में और 2 टैंक है, एक होता गर्म पानी का, दूसरा होता ठंडे पानी का, एक होता रोज़ वाटर का। इन्हीं से लोग वॉश कर अंडरग्राउंड से लेके जाके डिक्लेयर कर देगा तो अटैक हो जाएगा ना, ये गद्दी में कौन बैठेगा। 40 दिन पर डिक्लेयर करा हो तो कौन राजा मारा गया रिजर्व करा हो तो। ये आप सामने वेट देख रहे हैं आप, ये वेट का वजन आपको है 240 kg का है। अच्छा। जब लड़ाई कैसे में होगा मैडम, जैसा गन पाउडर या गोलाबार होगा ना सब, नीचे लोग को वेट करके दिया जाएगा। अगर अपन आदमी को काम चाहिए तो अपने पास क्या देखेंगे, अभी डिग्री पढ़ाई उस जमाने को डिग्री पढ़ाई नहीं चलेगी, नहीं चलेगी सिर्फ ताकतवर आदमी। अच्छा। इसको लीव करेंगे तो यहाँ पर जॉब मिलेगी, अगर आदमी यहाँ पर काम करेगा तो इनको 3 चीज़ मिलेगी, एक रहने के लिए रूम, खाने के लिए कपड़ा, ये 3 चीज़ें इन्हीं से मिली जाती है। अच्छा। सलमान खान भी 2 को ट्राई किया मैडम, तेरे नाम वांटेड पिक्चर यहीं का बना था।
এটা রিক্রুটমেন্ট প্রসেস ওদের তখনকার ছিল, তুমি তুলে নেবে তোমার চাকরি হয়ে যাবে এখানে। এটা আমাদের ক নম্বর পয়েন্ট, 1 2 3 4 নম্বর পয়েন্ট। मैडम अभी आप यहाँ से माथे दिख रहे हैं आप लोग सर, ये रहा उस जमाने का सोल्जर्स बैरिक्स। अभी जो अपन रास्ता देख रहे हैं मैडम, ये आम पब्लिक का है। जब कोई पब्लिक आम पब्लिक मीटिंग के ऊपर ले जाएगी तो आपका जितना हथियार होता है यहाँ पर इनको जमा करके जाना है। अच्छा। तो मैडम अपने पास जैसे बड़े लोग की कहावत है, आदमी झुक कर सलाम करना, आप किसी के सामने नहीं झुकने की कोशिश करेंगे लेकिन आपको झुक कर ही अंदर आना, आपका सलाम भी अदा हो जाएगा, आपका हथियार भी यहाँ पर जमा हो जाएगा। तो अपने को इसमें लाइट भी चाहिए, कोई लाइट नहीं, ये लगाएंगे मशाल। मशाल लगाओगे तो धुआं निकलेगा, महल की बिल्डिंग तो काले हो जाएंगे, इसको काला नहीं किया जाता, उस जमाने लेते थे डायमंड का रोशनी। अभी आप चलकर वो डिजाइन देखेंगे। এখানে সোলজাররা থাকতো আর কি। হ্যাঁ, ব্যারাক পাবলিকের যাওয়ার রাস্তা ছিল, কারো কাছে কোনো হাতিয়ার থাকলে এখানে জমা করে যেতে হতো, আর মাথা নিচু করে যাওয়ার জন্য ছোট করে এখানে গেট করা আর কি। ছাদ নেই কিন্তু ছাদ ভেঙে গেছে, স্ট্রাকচারটা ভেঙে গেছে। আমি আপনাকে সামনে বিল্ডিং দেখ রিয়া। হ্যাঁ, এই বিল্ডিং এর নামে দেখি আর্মরি স্টোর, যে আর্মি লোক কে জিতনি হাতিয়ার হতে পুরো এসি মে রেখে যায়। আচ্ছা, ইসকে अंदर में सब आपको है, टोटल 150 रूम है इसमें, एक में गोला, एक में बारूद, एक में राइफल। सब ये आपके सामने जो गार्डन देख रहे हैं आप, ये पहले जमाने का कोई गार्डन नहीं था, ये था उस जमाने का हीरे का बाजार। हीरे का बाजार, जो कोहिनूर हीरे का नाम सुने ना मैडम, ये हीरे का नाम आपको कोहिनूर नहीं है, इसका फर्स्ट नेम आपको दरियाई नूर है। दरियाई नूर ये मिला था आपको नदी में, कोई बादशाह लोग को नहीं मिला था, ये गाँव की लेडीज को मिला था। तो इनको तो हीरे की परख नहीं थी, ये हीरा आपको गया शाहजहाँ के पास, शाहजहाँ से गया नाजिर शाह के पास, नाजिर शाह से गया फिर ये पंजाब महाराजा रंजीत सिंह के पास, जब वहाँ से गिफ्ट मिला क्वीन एलिजाबेथ को तो उसका नाम आया कोहिनूर। अभी तो अभी ताज में जो लगा हुआ था ना मैडम, अभी तो क्वीन एलिजाबेथ का जो डेड हो गया, इनके बड़े लड़के के पास अभी हुकूमत में है, अभी कभी अभी वो बर्बाद होंगे, कब किसके पास जाएगा ये नहीं मालूम। ये हीरे का बाजार ये लगने का मतलब है कि इसका मैडम इसकी ऊंचाई ज़्यादा है, कहीं से भी अगर आपको अटैक होगा इसका ड्रम बजाएगा तो इसमें पूरे 8 गेट पे आवाज़ सुनाई देगी, तो इसके 8 गेट पूरे बंद हो जाएंगे, आप गोलकुंडा फोर्ट में सेफ रहेंगे। यहाँ बीच में जी हाँ, ये 1 फुट के एरिया नहीं थे मैडम, हर फुट के एरिया यहाँ पर आते थे, सबेजापुर, अहमदनगर, गुलबर्गा, बीदर, हीरा का बाजार यही सेफ है, इसीलिए সেফ পোর্শন। উপরে কোথাও একটা ঢোল বাজালে সব আটখানা গেট বন্ধ হয়ে যায়, টোটাল এখানে 8 এন্ট্রি গেট আছে। হ্যাঁ, অনেক কিছু জানা যাচ্ছে, খুব ইন্টারেস্টিং ব্যাপার। আমরা ফার্স্টে ভাবছিলাম গাইড নেবো কি নেবো না, বাট এটা দেখে মনে হচ্ছে তোমরাও নাও, জানি না ভিডিওতে তোমরা কতটা বুঝতে পারবে, বাট এই জায়গাটায় এসে তোমরা যদি গাইড নাও বেশি ভালো লাগবে, যেটা আমাদের ক্লাস 10 অবধি লাগেনি। तब अभी आप जो प्लेस पे खड़े हैं, ये प्लेस का नाम है जमाने का मिनिस्टर ऑफिस। जब यहाँ के जो लास्ट किंग जो थे मैडम, उनके नाम थे अबुल हसन तानेश, तो यहाँ पर होते जो तेलुगु मंत्री जिनके नाम थे अक्कन्ना हरमादन, तो रहने के लिए रूम चाहिए, तो रूम के लिए कोई डोर कोई दरवाज़ा तो होता नहीं था। ऊपर जो पत्थर में होल दिख रहे आप, फिर चार कॉर्नर में इसमें बांध के पड़ते, कटन बांधो, ये लोग को रूम तैयार हो, ये लोग के पास में कोई अलमारी भी नहीं, सब फाइल्स या बुक्स रखने के लिए ये अलमारी बनाई गई। अच्छा। अभी इसको गवर्नमेंट जो साफ किए ना मैडम, तो मिलेगा पहले ज़माने का इंक बॉटल। अभी जो पत्थर मैं बताया आपको मशाल के लिए, ये ऑफिस के लिए 3 चीज में काम आएंगे, अगर आप लोग लाइट लेना है तो मशाल लगाएंगे, फैन चाहिए को करंट को बिजली तो इसमें थे नहीं, इसको पर्दा बांध कर खींचेंगे छोड़ेंगे तो कोई ठंडिया हुआ है, अगर ऑफिस बंद करना है कोई दरवाज़ा नहीं, कटन बांध दो इसका ऑफिस बंद। अभी आप बिल्डिंग तैयार करेंगे तो भी आप क्या सपोर्ट देंगे, सेंटरिंग का ज़माने कोई सेंटरिंग बिल्डिंग नहीं, उसमें भरा जाएगा पहले मिट्टी को, मिट्टी उसके ऊपर छत पड़ेगा, छत पड़ेगा उसके नीचे से मिट्टी को निकाले, अभी आप जैसे चकले का सपोर्ट निकाल। मिनिस्ट्री ऑफिस का অনেক কিছু দেখার আছে, অনেক কিছু জানারও আছে, মোটামুটি জানলে তবে মজাটা পাবে। এখন 9:56 বাজে, তো 1 ঘন্টার মতন টাইম লাগবে আর কি এটা পুরোটা ঘুরতে। আমি আপনাকে যে বতা মসজিদ বন, ये मस्जिद जो देख रहे हैं अपन, इसको बोलते कुतुबशाही मस्जिद, कुतुबशाही मस्जिद। इसका सेम मॉडल आपको हैदराबाद सिटी का आपको चार मीनार है। अच्छा, जैसा अभी आप हैदराबाद का नाम सुन रहे हैं आप, उसका नाम हैदराबाद नहीं है, उसका फर्स्ट नेम भाग्या नगर है। भाग्या नगर जो फिर से आने के लिए जो जमाने में भागमती जो थे एक डांसर, ये यहाँ के रहने वाले नहीं थे, इनका जिसका गाँव का नाम था चंचा नगर, ये वहाँ पर एक मंदिर में गाते थे भजन, तो उसके बाद इनके यहाँ के चौथे किंग थे जिनके नाम थे मोहम्मद खुदी कुतुब शाह, इनके साथ में मैरिज किए, मैरिज करने के बाद उनको मुस्लिम बनाए,
मुस्लिम बना के उनका नाम रखे हैदर बेगम। अच्छा। हैदर बेगम से हैदराबाद। अच्छा। मेरा जो चार जो बादशाह के पास जो बेगम जो थे यहाँ के रहने लेने से जो गांव में थे वो मंदिर में जाने के लिए उनको तो रास्ता नहीं था, ये जाते थे नदी से। अच्छा। तो इनके बादशाह को मालूम है कि इनका लड़का अगर सैलाब आएगा तो बह के चले जाएगा, इसलिए उनके लिए एक ब्रिज बनाया गया। अच्छा। जिसका नाम है पिराना पुल, अभी उसको बोलते पुराना पुल, नगारे में ड्रम बजने के लिए। अच्छा। तो बादशाह लोग के मेहमान आएंगे लोग को वेलकम करने के लिए। अच्छा, नौकर खाना होता है। चमन तुम जो बोल रहे हो आप, ये लोग के मकबरे हैं, बादशाहों के समाधि है। जो सात बादशाह जो यहाँ पर हुकूमत की है उसमें सिर्फ छः बादशाहों की समाधि यहाँ पर है, सातवें बादशाह का मकबरा यहाँ पर नहीं है। का मकबरा आपको है दौलताबाद फोर्ट में है, क्योंकि इनको औरंगजेब औरंगाबाद इनको खर्च करके ले गए। टोटल सातखाना बादशाह एखे राजत्व कर मध्य छटा बादशाह समाधि टूमे खोला और एक जन के आपको जो टिकट लगाई ना ये टिकट में आपको मेंटेनेंस में गार्डन वगैरह बनते हैं, पहले का कोई गार्डन नहीं था इसमें कोई घूमने फिरने के लिए। ওটার পর আমরা এই জায়গাটা এসে পৌঁছালাম। ये आप ये पाइप देख रहे हैं, मेरे में पाइप टूटने से आपको नजर आ रही है, ये नहीं टूटेंगे तो किसी को नजर नहीं आएगी। ये बने आपको मिट्टी का पाइप, मिट्टी का पाइप। अच्छा, एक्चुअल पाइप नहीं, ये पाइप अभी आपको यहाँ तक नहीं है, यहाँ से 12 किलोमीटर दूर तक है। ये जिसका नाम है दुर्गम चरू, हाईटेक सिटी का नाम, हाईटेक सिटी वहाँ पर एक लेक है। अच्छा। जिसका नाम है दुर्गम चरू, चरू का मतलब होता है तेलुगु में तालाब, तुरक का तालाब है। अभी आप वो पानी की दीवार में होल दिख रहे हैं मैडम, दीवार में आपको लगाएंगे आग, आग लगाएंगे, पानी को गर्म करेंगे, फिर आपको पूरा महल में सप्लाई करेंगे। गर्म करने के लिए आपको होना है मोटर, मोटर तो थी नहीं होते तो जमाने के हैंड पंप, जो हाथ का चरखा होता है मैडम, उसी से घुमाकर पूरा फोर्ट के अंदर में सप्लाई किया जाता है। यहाँ से आग जला के पूरा गर्म पानी सप्लाई होता था। और ये सब पाइप के अंदर से, ये पूरा पानी की पाइप है। ये दो आर्च है, ये है बादशाह का बेडरूम। किंग जब बैठ कर जब जजमेंट सुनाएंगे आपका तो कोई लेडीज को तो जेंट्स आदमी के सामने तो नहीं लाएंगे, उनको रखेंगे पर्दे में। अच्छा, एक घंटे के देख ले आपका फेस उनको नहीं दिखेगा, नहीं देख सकेंगे। अगर आपका फेस उनको नजर आएगा तो आपका जजमेंट गलत हो जाएगा, घर के कोई निम्बर रहेंगे आप उसको तो फांसी नहीं देंगे, ये आपको रिहाई देंगे। आवाज़ सुनो, निकालने वाला साउंड भी सुनाई देता था उस टाइम। आप तेजी से कोई चीज़ मार भी देंगे मैडम, ये आर्च मेरे पास से नहीं जाएगा। अच्छा, वो आर्च में अटक जाएगा। राजा डॉक्टर रानी, रानी दारी दारी पे जान के रखा है ना, देखो राजा दारी राजा के राजा के देखा जाएगा ना। ये की वे बुद्धि मैंने अस्वाभाविक सुंदर ना ব্যাপার কত অ্যাডভান্স ছিল সেই সময় उतनी आवाज़ बात कीजिए। हेलो, कैमन आछिस? ठीक आछे सब, के बोलछि? अरे हाँ, सुनते पाच्छी तोर आवाज, आमादेर कथा ठीकठाक सुनते पाच्छिस? कान इसलिए बनाया गया कि वो बॉडी गार्ड रहेगा वहाँ से बात करेगा, ये रहेगा यहाँ से, ये रहेगा यहाँ से, ये रहेगा यहाँ से, क्योंकि आपकी एक दूसरे की आप बगावत नहीं कर सकते, वो चीज बोलेंगे तो मालूम हो जाएंगे। अभी आपके सामने जो स्टेज देख रहे हैं आप लोग, ये रहा उस जमाने का डांसिंग हॉल, जब डांस गाना चलेगा क्वीन लोग बैठने के प्लेस ये रहेंगे। अभी आप ये फाउंटेन भी जो देख रहे हैं ये ओरिजिनल नहीं होता मैडम, ये ऑर्डिनरी है। इसका ओरिजिनल अगर आपको देखना है तो चार मीनार में है, वो आयरन का है, ये फाइबर का है। मैडम अभी आप तेरे नाम पिक्चर देखे, वो पागल खाना यही है, इंटर का फाइड यहीं का है। डांसिंग शो हो तो रानी अभी ये देखिए ऊपर डिजाइन, आप लोग जैसे नेकलेस पहनते हैं, नेकलेस का डिजाइन बनवा रही है, सेंटर में देखिए तोते की डिजाइन भी है, जितना नक्शा बनाओ आपको देखेंगे पूरा डायमंड, वो डायमंड के सामने दिया जलेगा ना मैडम, वो दिए का शेड डायमंड पे गिरेगा,
डायमंड का रिफ्लेक्शन आपको पूरा महल में मिलेगा, पूरा लाइट हो जाएगा। मैडम आप मशाल लगाओ तो धुआं निकलेगा, महल की बिल्डिंग है तो काले हो जाएंगे, तो काला नहीं किया इसलिए डायमंड का रोशनी लिया जाता है। अच्छा, मैंने यही डिजाइन है मुझे हीरे लगाना था तो लाइट पोर्ट तो घंटा देख ওই খানটা লাগানো থাকতো। আচ্ছা, ওখান থেকে কি মশলা ডিজাইন করা আছে? মশালের আলো পড়তো। ম্যাডাম ইয়ে হাউস জমানে কে লেডিস মেকআপ হল। আচ্ছা, ये मेकअप के लिए थे, ये ड्रेसिंग के लिए। ম্যাডাম ওই যে ট্যাঙ্ক দেখ রে পানি কা, ये होता था इसमें रोज वाटर। अभी आप फेस देखेंगे आईने में, वो लोग फेस देखेंगे पानी में। पानी में। अभी आपको थोड़ी लिपस्टिक लगाना है, पाउडर लगाना है, सब चीज लगाना। उस टाइम पे तो लोग लगाने की जरूरत नहीं थी, ये लोग की ऑलरेडी खूबसूरती होती थी, ये लोग यूज करते थे उस जमाने मुल्तानी। ये टॉयलेट रूम के लिए मैडम, इसका जो डीप था ना 100 फीट का डीप था इसकी, अभी लोग क्या उसकी डीप झांकने के लिए जा रहे ना, अपने जेब का सामान उसमें गिरा ले, इसलिए उसको बंद कर दिए। बेटा चलो, मेकअप हॉल छो आगेकार दिन महिला এরকম টাইপের মহিলাদের আগের দিন আয়না ছিল না, তো এখানে জল রাখা হতো আর জলের ছাপটা দেখতো আর কি। রোজ ওয়াটার দিয়ে ওরা দেখতো, মুখ দেখতো। এবার থেকে গামলার মধ্যে জল নিয়ে মুখ দেখবি বুঝছিস? আমার এত মহল নেই, বানিয়ে দে তারপর দেখবি। এটা বাথরুম ছিল, লেডিসের বাথরুম ছিল। কোথায় তুলছো? সেরা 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 সবকিছু ব্যবস্থা এর মধ্যে, একদম শহর একটা ভিতরে। अभी ऊपर के बिल्डिंग देख रहे हैं आप? हाँ। जिसका नाम बताओ, दरबार हाल। दरबार हाल, दरबार हाल, बड़ बात। दरबार मैंने मीटिंग हॉल था। अच्छा। दरबार आम, दरबार खास। अच्छा। आम मीन्स पब्लिक मीटिंग के लिए, खास माने बादशाह की। हाँ। मीटिंग के लिए। मैडम ये रास्ता देख रहे हैं अभी आप? हाँ। ये रास्ता देखिए, आपको ब्रिज के टाइप में बना हुआ। किंग या क्वीन को अगर मीटिंग के लिए जाना है तो आप तो पैदल नहीं जाएंगे, ये जाएंगे पालकी के थ्रू से। तो इसमें होते थे दो आदमी लंबे, दो आदमी की डे पालकी को लेवल करके ले आने के। तो उस जमाने के जो आदमी होते मैडम, कोई आदमी नहीं, जिसको खोजा लोग बोलते ना हिजड़ा, वो लोग को रखा जाता है, क्योंकि लेडीज में जेंट्स को लोड नहीं, क्योंकि लेडीज को धोखा है, उस हिसाब से ये लोग को रखा जाता है। अच्छा। अभी जैसा गोलकुंडा फोर्ट आप जो देख रहे हैं नाम, अभी इसका नाम गोलकुंडा फोर्ट नहीं है, इसका फर्स्ट नेम गोला कुंडा है। गोला कुंडा, गोला में जो शेफर्ड्स होते हैं मैडम, जो गाय बकरी चराने वाले लोग, ये उन्हीं का खाली पहाड़ी इलाका था, से यहाँ पर आए थे फर्स्ट किंग, जिनके नाम थे काकतिया प्रताप। ये आए थे 1143 सेंचुरी में। अच्छा। मैडम ये फूड बनाने के लिए नहीं आए थे, एक शिकार करने के लिए आए थे। शिकार करते करते जब इनको पहाड़ी इलाका समझ में आया, पेड़ के बाद मंदिर बनाया, जिसको बोलते हैं जगदम्बा महाकाली का मंदिर। अच्छा। तो मंदिर बनी मैडम, मंदिर बनने के बाद छोटा सा मिट्टी का फोर्ट बना था। अच्छा। ये मठ फोर्ट बनने के बाद यहाँ पर अटैक हुआ बहामनी सुल्तान का। अच्छा। 1363 में अटैक किए, ये लोग जीत लिए, जीत कर मिट्टी के फोर्ट में रूल किए। ये रूल करने के टाइम पर यहाँ पर 1518 तक ये लोग रूल किए, तब भी पत्थर का फोर्ट नहीं था। 1518 में यहाँ पर तीन बादशाह आए, जिनके नाम थे सुल्तान कुली कुतुब शाह, एक है इब्राहिम कुली कुतुब शाह, एक है लास्ट किंग अबुल हसन तानिशाह। ये तीन बादशाह लोग इसको कम्प्लीट करने में लगे पूरे 62 साल, 62 ईयर्स। इसमान उसका नाम रखा गया गोलकुंडा से, गोल्ला कुंडा से निकाल कर गोलकुंडा। गोल मीन्स इसका राउंड बाउंड्री, कुंडा मीन्स हिल। इसका फोर्ट मैडम ये नीचे से बनता हुआ नहीं गए, ये फोर्ट ऊपर से बनता हुआ नीचे। अच्छा। जैसा पहाड़ कटता गया वैसा फोर्ट तैयार होता गया, ये 1550 से लेके 1580 में कम्प्लीट हुआ है। अच्छा। मैडम पहले का चुना ये है, अभी आप अंदर से जो देखते हैं पत्थर का, अभी कोने में लगा इसको। अच्छा अच्छा। मैडम वो बड़ा वाला पत्थर देख रहे हैं आप? हाँ। सामने एलिफेंट का डिजाइन है, यहाँ ऐसे देखे मैडम, यहाँ खाचा भी बजा हुआ, दीवारों में एक को बनेगा, जोर से बजाओ। এই ডাকার জন্য অনেক সিস্টেম করা এখানে, কি করে এত বড় মহলে ডাকবো কি করে? নালে বাহুবলী পহেলা পিকচার ইহি কা বাহুবলী ইয়াং পে শুটিং হুয়া থা। ফার্স্ট পার্ট এখানে বাহুবলী, সেকেন্ড পার্ট হচ্ছে তোমার রামোজি ফিল্ম সিটি, যেটা আমরা কালকে যাব। মানে তো তোয়া চার কামান দেখ রে। হুম। ইয়া কোর্জিন নে হতে ओरिजिनल है ये, दो वाले जो ओरिजिनल नहीं है, ये आयरन के। अच्छा। ये दो वाले जो सेंटर के जो दिख रहे आपको, वो है 5 मेटल के, जिसको बोलते हैं पंचधातु। अच्छा। हाँ हाँ, पंचधातु, जैसा सोना चांदी पिचल हर चीज़ मिक्सिंग है, इसको उसकी खदर है ना मैडम, उसको काट के लेके जाए लोग, इसलिए इसको क्या है बाउंड्री में चला के पब्लिक के बीच में। परीक्षा 360 स्टेप्स, 360 स्टेप्स ना, 360 स्टेयर्स।
এটা যদি গরমকাল আসার কেমন হতো? গরমকালে পাথরের গরম প্লাস এত রোদের তাপ, আমাদের মিনিমাম 100 সিঁড়ি চড়ে আমরা এখন এখানে রেস্ট নিচ্ছি। আর এখান থেকে দেখা যাচ্ছে পুরো হায়দ্রাবাদ শহরটা, এই দিকে যেটা এই পাথরটাতে ঢাকা আছে, আর ওই দূরে দেখতে পাচ্ছ ওটা সেকেন্দ্রাবাদ, ঠিক আছে। আর এই পুরো শহরটা হচ্ছে হায়দ্রাবাদ। আর তুই কিছু জেনে গেছিস? আমি সব গাইড থেকে সব ইনফরমেশন নিয়ে তোমাদেরকে বলছি। পুরো শহরটা দেখা যাচ্ছে, কেমন লাগছে শোনটা? এখানকার যে পুরো ফোর্টের যে ক্যাশিয়ার ছিল, পাঠানো হয়েছিল টাকা আনতে, ক্যাশ কালেক্ট করে আনতে। এখান থেকে ও সেই সময় 600,000 আনতে গেছিল, তো সেই 600,000 আনতে গিয়ে সে টাকা নিয়ে আর এই দুর্গ অবধি ফিরে আসতে পারেনি। সে ওখানেই কোথাও দুখানা মন্দির বানিয়েছিল, একটা রামের মন্দির একটা লক্ষ্মণের মন্দির। তো তারপরে যখন রাজা বুঝতে পারলো যে আমার ক্যাশিয়ারও আসেনি, ক্যাশও আসেনি, তখন এখান থেকে প্রহরীকে পাঠালো যে দেখে আসো কোথায় আছে। যখন প্রহরী গেল, গিয়ে দেখলো যে টাকাও নেই, মানুষটা মন্দির বানিয়ে বসে আছে, তখন ওকে নিয়ে এসে এখানে বন্দি করা হলো। এবার যখন রাজা তখন বললো, বন্দিকে জিজ্ঞেস করলো মানে ক্যাশিয়ারকে, যে টাকা কোথা থেকে আসবে আমার? তখন সে তো ভগবানের ভক্ত, সে বলেছে ঠিক ভগবান দেবে। তো রাজা বলেছে ঠিক আছে, তাহলে তোমার ভগবান যতদিন না দিচ্ছে তুমি বন্দি থাকো। তো এই করে করে উনি ছিল 12 বছর বন্দি। এবার 12 বছরের মধ্যে উনি যে কটা মানে মূর্তি বানিয়েছিল, পাথর দিয়ে উনি মূর্তি বানিয়ে গেছে। তো রাজা কি করে জানলো? রাজার ঘুমের মধ্যে স্বপ্ন এসেছিল যে এরকম উনি একটা এখানে মন্দির বানিয়েছে, কারণ এখানে ঢোকার কোনো অন্য রাস্তা ছিল না, মানে জেল। আর এখান থেকে খাবার দাওয়া হতো, তাই তো পাচ্ছ এক্সস্টেড। তো আমরা আমাদের এই সেকেন্ড এপিসোডটা এখানে এন্ড করছি, যেটা শুধুমাত্র গোলকুন্ডা ফোর্ট নিয়েছিল। তো এরপরে আমরা কোথায় যাব নেক্সট এপিসোডে দেখতে পারবে, একটু রেস্ট নিই নি, তারপরে তোমাদেরকে জানাচ্ছি আমরা কোথায় যাচ্ছি। আর ভিডিও বেশি বড় করব না, সেই কারণে একটা স্পটে তোমাদেরকে দেখাচ্ছি। এখন আস্তে আস্তে ভিড় বাড়ছে, আমরা ঠিক টাইমে দেখে নিয়েছিলাম, মানে এসে পৌঁছেছিলাম, তো আমরা ফাঁকায় ফাঁকায় খুব সুন্দরভাবে দেখে নিয়েছি জিনিসগুলো। এখন প্রচণ্ড ভিড় এখানে, সেই লেভেলের গরম, কেউ বলবে না যেটা ডিসেম্বর। তো ব্লগ এখানে এন্ড করছি, যারা আমাদের ইনস্টাগ্রাম আইডিটা আছে ইনস্টাগ্রামে ফলো করেন তারা করে নাও, আর চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করে দাও, পুরোনো ভিডিওগুলো দেখো, যতটা পেরেছি ইনফরমেশান দিতে পেরেছি গোলকুন্ডা ফোর্টের সম্বন্ধে। আর তোমরা আসলে অবশ্যই গাইড নিয়ে নিও, তাহলে তোমাদের মজাটা লাগবে আর কি, একটু ইন্টারেস্টটা বাড়বে। গাইড ছাড়া দেখো তাহলে ওই ক্লাস 8-9 হিস্ট্রি বুকের মতন লাগবে। একদমই ঘুরে ঘুরে দেখা কিছু বোঝা যাবে না আর কি, ওইভাবেই মনে হয়। তো এখানে ব্লগ এন্ড করছি, স্টে টিউন, দিস ইজ চেঙ্গুস ওয়ার্ল্ড, বাই।